3 होम्योपैथिक दवाएं जो सर्दी ज़ुकाम में काम आती हैं। अगर ये 3 दवाएं आपके पास है तो आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। पहली, एकोनाइट। अगर सर्दी सडन शुरू ही हो, ठंडी हवा लगी हो या बारिश में भीग गए हो तो एकोनाइट 30 2 ड्रॉप्स हर 2 घंटे में। दूसरी, ब्रायोनिया 30। सूखी खांसी हो, गले दर्द करे और रेस्ट करने से थोड़ी राहत लगे तो ब्रायोनिया 30 2 से 3 बूंद दिन में 3 बार। तीसरी, बेलाडोना 30। अगर बुखार अचानक तेज चढ़ जाए, चेहरे पर गर्मी हो और बेचैनी लगे तो बेलाडोना 30 2 बूंद हर 2 से 3 घंटे में।